अदा ये सामने बिल्ला खैर नाल तैयार करना पिया तो अलहमदुलिल्लाह रुसास मुसास इंदे लग गए इंदे कुछ ऑटोमेटिक सिस्टम बन गए कुछ बजदा पे सवेरे तो झाड़ी लग सी तो ये थी गया पंप रूम फिटिंग है मैं की थी इंदे बाद तो आपको दिखा ला ये रुसास चलते बन तो इस दबन पता कहना ये देखो ये रुसास चलता पे ऑटोमेटिक है तो यानी कि 4 वाल ऑटोमेटिक की थी खड़ा तो 4 भी बजते पे झाड़ा पूरा घिन से क्यों जो लग इतना इन्हें को दफा नहीं करने ना सदके ये सदके माशाल्लाह तो विला प्रोटोकॉल तैयार करना पे मैं इतना घास आ रहा हूँ तो इतना मारी खड़ा ठेका ये सामने मजरा है मैं को ध्यान थी तो दुबई क्या नाम है दुबई क्या नाम है ठेकेदार बन के शरीको सड़ो ये सामने ये सारा काम मैं की खड़ा टोटल इरिगेशन सिस्टम तो यानी कि घास ये मैं रहा के डेवले को शरीको थड़ो थड़ो ये जेरे बाकर शाकर लगे पे इन्हें से लगे पे वाल इरिगेशन सिस्टम थे तो ये सामने करतून पे ये इनके विच रैन मैं करे पूछे थी केरा होवे रुशाश मैं कि रैन ब्रेड क्यों जो प्रेशर खुद ब खुद बढ़े थे ठीक है शरीको सड़ो तो अब आप लोग को जाके दिखाता हूँ पंप रूम का फिटिंग किया है कैसे किया जाता है ये थोड़े थोड़े आदमी को मालूम होता है हर कोई प्लम्बर तो बन जाता है लेकिन काम का पता नहीं होता नाम का पता नहीं होता ठीक है ये जो जगह छोड़ा हुआ है मैंने इधर फ्यूचर लगाना है ठीक है ये फ्यूचर लगाएगा इधर तो फ्यूचर ऐसा लगाएगा कि इसका जो पानी नहीं पीछे से आएगा तो नीचे गिरेगा फिर नीचे से ऊपर चला जाएगा इसमें भी यानी कि हमने पंप लगाना है ठीक है तो ये हो गया पंप रूम ये क्या हुआ ये जो लाइन है ये बैक वाश का है ठीक है और ये जो लाइन है ना ये इनलेट का है ठीक है ये जो है ये उधर से वैक्यूम यहाँ लेके आ रहा है ठीक है ये आपको पंप का तो पता होगा ये पंप है अगर नहीं पता तो देख लो काम सीखो सीखो अगर दुनिया से आगे बढ़ना है तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा तो वो बंद होगा अब देखता हूँ ये कौन कौन सा चलता है ऑटोमेटिकली फिर उनको दिखाता हूँ कैसे काम करता है ठीक है यानी कि ये क्लब तैयार हो रहा है यार वो ये खैमा लगाएगा इधर निज़ाम बनाएगा तो इसके बाद वो जो सामने दिखाई दे रहा है आपको वो कुर्सियाँ बन रही हैं उधर देखेंगे छोटे छोटे बच्चे इधर नेट खेलेंगे ना तो वो सामने वाला जो हदीद का छपरा बना हुआ है वो छपरा नहीं है वो सामने गोल गोल वो मजलिस है यानी कि बैठक तो इसके बाद ये बारबेक्यू है सामने वाला तो ये भी रूम है ये भी रूम है